ये चाहने की आस ने धरा, ये भगवान क्या जुल्म है। शिकस्त ही हुआ। हे प्रभु, ये क्या हो रहा है? इन बूढ़ों के कारण मैं एक दिन पंखे में लटक जाऊंगा। अरे इन बूढ़ों के प्यार देख के कभी कभी लगता है कि मैं सिर्फ जनगणना में शामिल होने के लिए पैदा हुआ हूँ। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। अरे दादा, पेंशन लेने की उम्र में हम लोगों को टेंशन क्यों डाल रहे हो? साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। भाइयों, ऐसे छिनागिरी देख के मैं मोदी जी से गुजारिश करता हूँ कि इन बूढ़ों का पेंशन बंद कर दिया जाए। क्यों? क्योंकि बूढ़े अपने पेंशन का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। शर्म करो, भगवान से डरो भोसड़ी वाला। ये सब मुझसे देखा नहीं जा रहा है। कोई सूर्यवंशम वाला खीर ला के दे दो, क्योंकि उस खीर का असली हकदार तो ये बूढ़े हैं।